Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji, Honorable Governor of West Bengal, Shri Jagdeep Dhankar ji, Honorable Union Minister of Science and Technology and Earth Sciences and Health and Family Welfare, Dr. Harshvardhan ji, Honorable Ministers from Afghanistan, Bhutan, Maldives, and Myanmar, distinguished dignitaries, invitees, delegates, students, and participants, ladies and gentlemen. On behalf of the gathering here, I extend our heartiest welcome to the Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, for inaugurating the 5th India International Science Festival at Kolkata. Sir, your presence is an extraordinary inspiration, not only to over 10,000 participants here, but to all the stakeholders of science, technology, and innovation across the nation. I wish to thank you profusely on behalf of all of them. Sir, this is the 5th Indian International Science Festival since its launch in the year 2015. The key objectives of IISF are to communicate science and its practice to society at large, and to inspire, to excite, and evolve the young minds in pursuit of science. Sir, this is an effort in the direction of your vision of attracting and empowering the young in pursuit of quality and relevant science. IISF is designed to inculcate scientific and innovation skills necessary to address the challenges and opportunities of the 21st century. The festival is a holistic approach to scouting, showcasing, popularizing, brainstorming, demonstrating, motivating, networking, and rewarding the pursuits of science. The festival will showcase and discuss not only the cutting edge of science and technology, but also the inclusive and relevant approaches to meet the demands of our diverse population. Calling it a festival acknowledges IISF being a celebration of science. It is an active and participatory communication of science among the widest stakeholders, involving students, teachers, scientists, innovators, industry, academia, startups, NGOs, farmers, artisans, communicators, and many more. It gets rarely better to have a festival celebrating science in the city of joy. One can be sure that the giants of science from Calcutta, Acharya Jagdish Chand Bose, Meghnad Saha, C.V. Raman, Satyendra Nath Bose, Praful Chand Roy would have been greatly delighted. I am certain that the festival will convey extraordinary excitement and purpose of science beyond the confines of classrooms, textbooks, and examinations. Sir, I again thank you for your inspiring presence and request you to deliver your address to the 5th IISF 2019 at Calcutta, sir. वेस्ट बंगाल के राज्यपाल श्रीमान जगदीप धनखड़ जी, मंत्रिपरिषद के मेरे सहयोगी डॉक्टर हर्षवर्धन जी, म्यांमार, अफगानिस्तान और भूटान से आए आदरणीय मंत्रीगण, दुनिया भर की साइंटिफिक कम्युनिटी से जुड़े सभी साथी, विज्ञान भारती के प्रतिनिधिगण, देश के अलग अलग हिस्सों से जुटे स्टूडेंट्स, पार्टिसिपेंट्स, देवी और सज्जनों, आज आमी अपना देर साथे टेक्नोलॉजी माध्यम में मिली तो होची ठीक ही, किंतु अपना देर उत्साह, अपना देर उद्दीपना आमी एखान थेकेई
अनुभव करतो पार्थी साथियों, इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का पांचवा एडिशन ऐसे स्थान पर हो रहा है जिससे ज्ञान विज्ञान के हर क्षेत्र में मानवता की सेवा करने वाली महान विभूतियों को पैदा किया है। ये फेस्टिवल ऐसे समय में हो रहा है जब 7 नवंबर को डॉक्टर सीवी रमन और 30 नवंबर को जगदीश चंद्र बोस की जन्म जयंती मनाई जाएगी। साइंस के इन ग्रेट मास्टर्स की लिगेसी को सेलिब्रेट करने और 21वीं सदी में उनसे प्रेरणा लेने के लिए इससे बेहतर कोई संयोग नहीं हो सकता है, और इसलिए इस फेस्टिवल की थीम रीजन रिसर्च इनोवेशन एंड साइंस एम्पावरिंग द नेशन तय करने के लिए आयोजकों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये थीम 21वीं सदी के भारत के मुताबिक है और इसी में हमारे भविष्य का सार है। साथियों, दुनिया में ऐसा कोई देश नहीं है जिसने साइंस और टेक्नोलॉजी के बगैर प्रगति की हो। भारत का भी इसमें बहुत समृद्ध अतीत रहा है। हमने दुनिया को बहुत बड़े बड़े वैज्ञानिक दिए हैं। हमारा अतीत गौरवशाली है, हमारा वर्तमान साइंस और टेक्नोलॉजी के प्रभाव से भरा हुआ है। इन सब के बीच भविष्य के प्रति हमारी जिम्मेदारियां अनेक गुना बढ़ जाती है। ये जिम्मेदारियां मानवीय भी हैं और इनमें साइंस और टेक्नोलॉजी को साथ लेकर चलने की अपेक्षा भी है। इस जिम्मेदारी को समझते हुए सरकार इन्वेंशन और इनोवेशन दोनों के लिए इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट दे रही है। साथियों, देश में साइंस और टेक्नोलॉजी का इकोसिस्टम बहुत मजबूत होना चाहिए। एक ऐसा इकोसिस्टम जो प्रभावी भी हो और पीढ़ी दर पीढ़ी प्रेरणा देने वाला भी हो। हम इसी दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। हमारा प्रयास है कि 6ठी क्लास से ही विद्यार्थी अटल टिंकरिंग लैब में जाएं और फिर कॉलेज से निकलते ही उसको इंक्यूबेशन का स्टार्टअप का एक इकोसिस्टम तैयार मिले। इसी सोच के साथ बहुत ही कम समय में देश में 5000 से अधिक अटल टिंकरिंग लैब बनाए गए हैं। इनके अलावा 200 से अधिक अटल इंक्यूबेशन सेंटर भी तैयार किए गए हैं। हमारे विद्यार्थी देश की चुनौतियों को अपने तरीके से सॉल्व करें, इसके लिए लाखों लाख छात्र छात्राओं को अलग अलग हैकेथॉन्स में शामिल होने का अवसर दिया गया है। इसके अलावा नीतियों के जरिए आर्थिक मदद के जरिए हजारों स्टार्टअप्स को सपोर्ट किया गया है। साथियों,
हमारे ऐसे ही प्रयासों का परिणाम है कि बीते 3 साल में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हम 81st रैंक से 52nd रैंक पर पहुंच गए हैं। आज भारत दुनिया का तीसरे सबसे बड़ा सक्सेसफुल स्टार्टअप इकोसिस्टम बन चुका है। इतना ही नहीं, हायर एजुकेशन और रिसर्च के लिए भी अभूतपूर्व काम किया जा रहा है। हमने हायर एजुकेशन से जुड़े नए संस्थान बनाने के साथ साथ उनकी फंक्शनल ऑटोनॉमी को भी बढ़ाया है। साथियों, आज हम इतिहास के एक अहम मोड़ पर खड़े हैं। इस वर्ष हमारे संविधान को 70 वर्ष हो रहे हैं। हमारे संविधान ने साइंटिफिक टेंपर शबांगला कन्वेंशन सेंटर एंड वी आर बैक विद द प्राइम रुकावट के लिए खेद है। साथियों, आज हम इतिहास के एक अहम मोड़ पर खड़े हैं। इस वर्ष हमारे संविधान को 70 वर्ष हो रहे हैं। हमारे संविधान ने साइंटिफिक पर को विकसित किए जाने की हर देशवासी के कर्तव्य से जोड़ा है, यानी ये हमारी फंडामेंटल ड्यूटी का हिस्सा है। इस ड्यूटी को निभाने की, निरंतर याद करने की, अपनी आने वाली पीढ़ियों को इसके लिए जागरूक करने की हम सभी की जिम्मेदारी है। जिस समाज में साइंटिफिक टेंपर की ताकत बढ़ती है, उसका विकास भी उतनी ही तेजी से होता है। साइंटिफिक टेंपर अंधश्रद्धा को मिटाता है, अंधविश्वास को कम करता है। साइंटिफिक टेंपर समाज में क्रियाशीलता को बढ़ाता है। साइंटिफिक टेंपर प्रयोगशीलता को प्रोत्साहित करता है। हर चीज में रीजनिंग खोजता है। तर्क और तथ्यों के आधार पर अपनी राय बनाने की समझ पैदा करता है। और सबसे बड़ी बात, ये फियर ऑफ अननोन को चुनौती देने की शक्ति देता है। अनादि काल से इस फियर ऑफ अननोन को चुनौती देने की शक्ति ने ही अनेक नए तथ्यों को सामने लाने में मदद की है। साथियों, मुझे खुशी है कि देश में आज साइंटिफिक टेंपर एक अलग स्तर पर है। मैं आपको हाल ही का एक उदाहरण देता हूं। हमारे वैज्ञानिकों ने चंद्रयान 2 पर बहुत मेहनत की थी और इसे बहुत उम्मीदें पैदा हुई थी। सब कुछ योजना के अनुसार नहीं हुआ, फिर भी यह मिशन सफल था। साथियों, मिशन से भी बढ़कर ये भारत के वैज्ञानिक इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ हो सकता है। कैसे, मैं आपको बताता हूं। मैंने सोशल मीडिया पर अनेक स्टूडेंट्स, उनके माता पिता के बहुत सारे ट्वीट देखे। वो बता रहे थे कि उन्होंने अपने बहुत कम उम्र के बच्चों को भी चंद्रयान से जुड़ी घटनाओं पर चर्चा करते हुए पाया। कोई लूनर टोपोग्राफी के बारे में बात कर रहा था, तो कुछ सैटेलाइट ट्रेजेक्टरी की चर्चा कर रहे थे, कोई चांद के साउथ पोल में पानी की संभावनाओं पर सवाल पूछ रहा था, तो कोई लूनर ऑर्बिट की बात कर रहा था। माता पिता भी हैरान थे कि इतनी कम उम्र में इन बच्चों में ये मोटिवेशन आया कहां से। देश के इन तमाम माता पिता को लगता है
कि उनके बच्चों में आ रही ये क्यूरियोसिटी भी चंद्रयान दो की सफलता ही है। ऐसा लगता है कि साइंस को लेकर हमारे यंग स्टूडेंट्स में रुचि की एक नई लहर पैदा हुई है। इस शक्ति को, इस एनर्जी को 21वीं सदी के साइंटिफिक एनवायरनमेंट में सही दिशा में ले जाना, सही प्लेटफॉर्म देना हम सबका दायित्व है। साथियों, एक जमाना था जब कहा जाता था कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। ये कुछ अर्थों में सही भी है, लेकिन समय के साथ मानव ने आवश्यकता के लिए आविष्कार से आगे बढ़कर ज्ञान विज्ञान को शक्ति के रूप में, संसाधन के रूप में कैसे उपयोग में लाए, इस दिशा में बहुत साहसपूर्ण कार्य किए हैं। आविष्कार ने अब मानो आवश्यकताओं का ही विस्तार कर दिया है। जैसे इंटरनेट के आने के बाद एक नई तरह की आवश्यकताओं का जन्म हुआ, और आज देखिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट का एक बहुत बड़ा हिस्सा इंटरनेट के आने के बाद पैदा हुई आवश्यकताओं पर लग रहा है। अनेक क्षेत्र जैसे हेल्थ केयर हो, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर हो, या इंसान की ईज ऑफ लिविंग से जुड़ी तमाम जरूरतें, अब इंटरनेट उनका आधार बन रहा है। आप बिना इंटरनेट के अपने मोबाइल की कल्पना करके देखेंगे तो आप अंदाज लगा पाएंगे कि कैसे एक आविष्कार ने अब आवश्यकताओं का दायरा बढ़ा दिया है। इसी तरह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने भी आवश्यकताओं के नए द्वार खोल दिए हैं, डायमेंशन का ही विस्तार कर दिया है। साथियों, हमारे यहां कहा गया है तत् रूपम यत् गुणः तत् विज्ञानम यत् धर्मः, यानी आपका बाहरी व्यक्तित्व तभी सार्थक है जब आप गुणवान भी होते हैं। इसी तरह विज्ञान वही उपयोगी है जो समाज के हित में हो। इसलिए समाज की मदद करने के लिए अपनी क्यूरियोसिटी और साइंटिफिक सोच का उपयोग बहुत आवश्यक है। जब इस सोच के साथ काम किया जाता है तभी साइंस फॉर सोसाइटी का सामाजिक सिद्धांत भी सफल हो पाता है। साइंस और सोसाइटी का क्या मतलब है, ये जानने के लिए हमें कुछ सवालों के जवाब देने होंगे। हर कोई जानता है कि प्लास्टिक से प्रदूषण की स्थिति क्या है। क्या हमारे वैज्ञानिक ऐसे स्केलेबल और कॉस्ट इफेक्टिव मटेरियल बनाने की चुनौती ले सकते हैं जो प्लास्टिक की जगह ले सके? क्या ऊर्जा को, इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करने का बेहतर तरीका खोजने की चुनौती हम ले सकते हैं? कोई ऐसा समाधान जिससे सोलर पावर के उपयोग में बढ़ोतरी हो सके, इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को सामान्य मानवी तक पहुंचाने के लिए बैटरी और दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े इनोवेशन हम कर सकते हैं क्या? साथियों, हमें यह सोचना होगा कि हम अपनी लैब्स में ऐसा क्या करें जिससे करोड़ों भारतीयों का जीवन आसान हो। हम स्थानीय स्तर पर पानी की समस्या का क्या कोई हल निकाल सकते हैं? कैसे हम लोगों तक पीने का साफ पानी पहुंचा सकते हैं? क्या हम कोई ऐसे आविष्कार कर सकते हैं जिनसे हेल्थ केयर पर होने वाला खर्च कम हो सके? क्या हमारा कोई आविष्कार किसानों को लाभ पहुंचा सकता है, उनकी आय बढ़ा सकता है, उनके श्रम में मदद कर सकता है? साथियों, हमें सोचना होगा कि साइंस का उपयोग कैसे लोगों के जीवन को सुगम बनाने में किया जा सकता है। और इसलिए साइंस फॉर सोसाइटी का बहुत महत्व है।
जब सभी वैज्ञानिक सभी देशवासी इस सोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश का भी लाभ होगा, मानवता का भी लाभ होगा। साथियों, एक और अहम बात हम सबको याद रखनी है, आज हम फटाफट युग में जी रहे हैं। एक प्रकार से फटाफट का ज्वार हमारे सर पे चढ़ा हुआ है। हम 2 मिनट में नूडल्स और 30 मिनट में पिज्जा चाहते हैं, लेकिन वैज्ञानिकों और विज्ञान प्रक्रियाओं को लेकर हम फटाफट संस्कृति वाली सोच नहीं रख सकते हैं। हो सकता है कि किसी खोज का असर तुरंत ना हो, पर आने वाली कई सदियों को इसका लाभ मिले। एटम की खोज से लेकर साइंस के मौजूदा स्वरूप और स्कोप तक हमारा अनुभव यही बताता है कि इसलिए मेरा आपसे आग्रह ये भी होगा कि लॉन्ग टर्म बेनिफिट, लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस के बारे में भी साइंटिफिक टेंपर के साथ सोचना बहुत जरूरी है। और इन सारे प्रयासों के बीच आपको अंतर्राष्ट्रीय नियमों उसके मानदंडों का भी हमेशा ध्यान रखना होगा। आपको अपने इन्वेंशंस, अपने इनोवेशन से जुड़े अधिकार, उनके पैटेंट को लेकर अपनी जागरूकता भी बढ़ानी होगी और सक्रियता भी। इसी तरह आपकी रिसर्च ज्यादा से ज्यादा इंटरनेशनल साइंस मैगजीन्स में बड़े प्लेटफॉर्म पर स्थान पाए, इसके लिए भी आपको निरंतर सजग रहना चाहिए, निरंतर प्रयास करना चाहिए। आपके अध्ययन और सफलता का अंतर्राष्ट्रीय जगत को पता चलना भी उतना ही महत्वपूर्ण है। साथियों, हम सभी भली भांति जानते हैं कि विज्ञान बिना 2 चीजों के संभव ही नहीं है। ये 2 चीजें हैं, समस्या और सतत प्रयोग। अगर कोई समस्या ही ना हो, अगर सब कुछ परफेक्ट हो, तो कोई उत्सुकता नहीं होगी। उत्सुकता के बिना किसी नई खोज की जरूरत ही महसूस नहीं होगी। वहीं कोई भी काम अगर पहली बार किया जाए तो उसके परफेक्ट होने की संभावना बहुत कम होती है। बहुत बार मनचाहा परिणाम नहीं मिलता है। वास्तव में ये विफलता नहीं है, सफलता के सफर का एक महत्वपूर्ण पड़ाव होता है। इसलिए साइंस में फेलियर नहीं होते हैं, सिर्फ और सिर्फ एफर्ट्स होते हैं, एक्सपेरिमेंट्स होते हैं और आखिर में सक्सेस होती है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए आप आगे बढ़ेंगे तो विज्ञान के क्षेत्र में भी आपको दिक्कत नहीं आएगी और जीवन में भी कभी रुकावट नहीं आएगी। भविष्य के लिए आपको बहुत शुभकामनाओं के साथ, और ये समारोह सफलता के साथ आगे बढ़े, देश की विज्ञान की आशा आकांक्षाओं को परिपूर्ण करने में पश्चिम बंगाल की इस पवित्र धरती से नए विचार, नई ऊर्जा, नई शक्ति देश को मिले, ऐसी मेरी आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर for blessing India International Science Festival IISF 2019 with your blessings and such empowering words. I would request all the dignitaries and the audience for a very, very big round of applause for Honorable Prime Minister of India, Sri Narendra Modi. बहुत बहुत धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री जी, आपके शब्द से हम सभी